सारे भाई ने ट्रैक्टर महकमा गुरु में आप सभी का स्वागत है। आज हम आए फतेहाबाद मंडी में। ये फार्म ट्रैक 30 2004 मॉडल है। 2 लाख ट्रैक्टर का प्राइस है। ये ट्रैक्टर ये आइसर 241 2016 मॉडल है। 2,85,000 ट्रैक्टर का प्राइस है। डिश ब्रेक में ट्रैक्टर बिल्कुल नया ट्रैक्टर है। ये देख सकते हो आप, बिल्कुल ओके कंडीशन में ट्रैक्टर। स्वराज 855 FE 2015 मॉडल है। 5,35,000 ट्रैक्टर की कीमत मांग रखी है। सोनालिका DI 60 2008 मॉडल है। 2,60,000 ट्रैक्टर का प्राइस है। न्यूलैंड 5500 2010 मॉडल है भैया। और प्राइस की बात करें तो 4 लाख प्राइस मांग रखा इस ट्रैक्टर का। अर्जुन महिंद्रा नवो 605 DI PS 2015 मॉडल है। 4,90,000 ट्रैक्टर का प्राइस है। न्यूलैंड 7500 2010 मॉडल है। 7 लाख ट्रैक्टर का प्राइस है। 4x4 ट्रैक्टर है ये, देख सकते हो आप, बिल्कुल ओके कंडीशन में। ऊपर फाइबर की छतरी है भाई। ये फार्म ट्रैक 60 1997 मॉडल है। 2,15,000 ट्रैक्टर की कीमत है। यह स्कॉट 335 1997 मॉडल है। 1,50,000 ट्रैक्टर की कीमत मांग रखी है। यह पावर ट्रैक 439 डीजल सेविंग 2011 मॉडल है। 3,25,000 ट्रैक्टर की कीमत है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो ने लाइक करियो, शेयर करियो और चैनल ने सब्सक्राइब करियो दोस्तों।